चीकोज रेसिपीज को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को टैप करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। नमस्कार, चीकोज रेसिपीज में आज आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी कि घर पर ही चोको चिप कुकीज़ कैसे बनाई जाती है। मैंने ये कुकीज़ LG के चारकोल कन्वेक्शन माइक्रोवेव में बनाई है। इसे ओवन में बनाना बहुत ही आसान है। इसे बनाने में 20 से 25 मिनट लगते हैं। तो चलिए बनाते हैं। कुकीज़ बनाने के लिए मैंने लिया है 1 कप मैदा, 3/4 कप बटर, 3/4 कप पिसी हुई चीनी, 1 चम्मच कोको पाउडर, 1 चम्मच वनीला एसेंस, 1 से 2 चम्मच दूध, 1/4 चम्मच बेकिंग पाउडर, 1 पिंच नमक, थोड़े से चोको चिप। अब हम एक बाउल लेंगे, उसमें हम डालेंगे बटर, उसमें हम पिसी हुई चीनी डालेंगे और दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक ये क्रीमी ना हो जाए। अब ये क्रीमी बन चुका है। अब हम मैदा में कोको पाउडर, बेकिंग पाउडर और नमक मिलाएंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मैंने इन्हें पहले ही छान कर रखा हुआ है, आपको भी इसे छान कर ही लेना है। हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे बटर और चीनी वाले मिक्सचर में थोड़ा थोड़ा डालकर मिक्स करेंगे। इसे हमें थोड़ा थोड़ा करके डालना है और इसका हम एक अच्छा सा डो बनाएंगे। हमें इसके अंदर दूध की ज़रूरत नहीं पड़ी है। इसको बनाने से पहले हम ओवन को प्रीहीट करेंगे। प्रीहीट करने के लिए से हम मोड सेट करेंगे। इसको हम कन्वेक्शन मोड पर लाकर स्टार्ट बटन से कंफर्म करेंगे। फिर नॉब का बटन दबाकर हम 180 डिग्री पर सेट करके स्टार्ट से फिर कंफर्म करेंगे। फिर हम इसके अंदर 10 मिनट का टाइमिंग लगाकर स्टार्ट कर देंगे। डो को हम स्लैब पर या चकले पर रखेंगे और हल्के हाथों से प्रेस करेंगे। आप चाहो तो इसके नीचे थोड़ा आटा भी लगा सकते हो। फिर हम इसको बेलन से गोल गोल रोटी की तरह बेलेंगे। हमें इसको ज़्यादा मोटा नहीं रखना है और ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है। फिर हम इसे कटर से काटेंगे। आप चाहो तो कोई डिब्बी के ढक्कन से भी काट सकते हो और इसको अलग अलग शेप दे सकते हो। अब ये कट कर लिया है। अब इसे हम माइक्रोवेव सेफ मल्टी कुक तवे पर रखेंगे। बचे हुए आटे की हम दोबारा से कुकीज़ बनाएंगे। सारी कुकीज़ हमने बना ली है। अब इन पर हम चोको चिप्स लगाएंगे। चोको चिप्स हमने लगा लिए हैं। अब इसको हम लो रैक पर कन्वेक्शन मोड पर 180 डिग्री पर 15 मिनट के लिए बेक करेंगे। अब ये कुकीज़ बनकर तैयार है। अब हम इसे ओवन में से निकाल लेंगे। कुकीज़ बनकर तैयार है, लेकिन आप इसे ठंडा होने पर ही सर्व करें। मुझे उम्मीद है कि आपको हमारे द्वारा दी गई रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी को लेकर कोई सवाल है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करें ताकि उसका हम जवाब दे सकें। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिएगा। शर्मा जी इन्फिनिटी और साथ साथ चीकोज रेसिपीज को भी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बने रहिए हमारे साथ।